Subscribe to Hello Wiki and press bell icon to get latest video notification. कैसे तड़प रहे हैं कोरोना वायरस के पेशेंट सांस लेने में। कोरोना वायरस जो आज के दुनिया में सबसे हॉट टॉपिक है। हर घंटे में हजारों की Anyone is संख्या में thinking, पॉजिटिव केसेस सामने आ रहे taking any हैं। वायरस chances, जो चाइना के just वुहान take में a look शुरू at हुआ me. था वो आज पूरी दुनिया में फैल I'm चुका in है। the अब तक ताज़ा आंकड़े के मुताबिक 6 लाख से भी ज्यादा कोरोना के पॉजिटिव केसेस हैं। उनमें से 1,30,000 लोग रिकवरी हो चुके हैं, तो वहीं 27,000 लोगों की मौत हो चुकी है। तो आज इस वीडियो में हम ये बताना चाहते हैं कि जो मरीज कोरोना वायरस से अपना जान से लड़ रहे हैं उनका क्या हाल है, कैसे उनको सांस लेने में मुश्किल हो रहा है, ये इस वीडियो में आप देख सकते हैं। जिनको वायरस लगा है वो लोग सांस लेने से तड़प रहे हैं। कुछ मरीजों ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया में पोस्ट किया है, जिनका कहना है कि कृपया करके आप इस वायरस को हल्के में ना लें। हमने भी इसे हल्के में लिया था और उसका अंजाम आज हम भुगत रहे हैं। उनका ये भी कहना है कि उनका नींद भी नहीं आ रही है, वो नींद से और सांस लेने में तड़प रहे हैं। सोचिए, अगर हम अपना सांस 30 सेकंड के लिए रोक लिया तो क्या हम बर्दाश्त कर सकते हैं? लेकिन ये लोग हफ्तों तक ऐसी सांस वाली मुसीबत से झेल रहे हैं। ये कितना दुख की बात है। अगर हमारी हड्डी टूटी या कट हो गया तो उससे पट्टी लगाकर ठीक कर सकते हैं, लेकिन अगर सांस लेने में तकलीफ हुई तो कैसा तड़पेंगे, जरा आप ही सोचिए दोस्तों। कुछ लोगों ने ऐसे भी पोस्ट किया है, उसमें सारा इन्फॉर्मेशन वो लोग दिए है कि लोगों का कहना है कि ये वायरस धीरे धीरे से हमारे लंग्स को खराब करते रहेगा, जिससे हमको सांस लेने में बहुत तकलीफ होगी। वेंटिलेटर लगाने पर भी ये काम नहीं कर रहा है। वेंटिलेटर से कुछ दिन हमारी जान जरूर बच सकती है, लेकिन धीरे धीरे वेंटिलेटर भी लंग्स के ऊपर काम करना कम हो जाएगा, क्योंकि वायरस का तादाद इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि वेंटिलेटर से भी कुछ नहीं हो पाएगा। तो देखिए, सोचो, अगर सारा फेफड़े, हमारे सारे लंग्स अगर वायरस से भर जाएंगे तो हवा जाने की जगह भी नहीं बचेगी। हमारे लंग्स के अंदर बहुत सारे होल्स, छोटे छोटे होल्स होते हैं, जिनके अंदर से सांस खुलती है, आती है, जाती है। लेकिन वो सारे होल्स अगर बंद हो जाएंगे तो आप ही सोचिए कहाँ से लेंगे हम सांस। अगर कोई आपका नाक या मुंह थोड़ी देर के लिए बंद कर देगा तो हम कितना तड़पेंगे। सिर्फ 30 सेकंड के अंदर हम बेहोश हो जाते हैं, या कम से कम 45 सेकंड में, लेकिन उससे ज्यादा नहीं होगा। लेकिन सांस लेने में अगर आपको दिक्कत होगी तो कैसा रहेगा, आप ही सोचिए। तो दोस्तों, उन पेशेंटों की बात सुनिए, अपने आप को सुरक्षित रखिए। हर दिन मरने वालों की संख्या बढ़ रही है और उसी चलते पॉजिटिव केसेस भी बढ़ रहे हैं। कल सिर्फ एक दिन में अमेरिका में 17,000 से भी ज्यादा पॉजिटिव केसेस सामने आए हैं। पता है क्यों? क्योंकि वहां का गवर्नमेंट सिर्फ 40% ही लॉकडाउन किया है। उनको जान से ज्यादा अपने बिजनेस की फिक्र है, लेकिन मासूम लोगों की जान जा रही है। अगर अमेरिका इस वायरस को हल्के में ले लिया तो सारा देश में वायरस फैल जाएगा। तब बिजनेस तो क्या, काम करने के लिए एम्प्लॉयज भी नहीं बचेंगे। एक तरफ इटली, यूएस, फ्रांस, जर्मनी में लोगों की मौत हो रही है, तो वही चाइना ने इस वायरस को अपने काबू में कर लिया है। हम हर रोज देख रहे हैं कि इटली, अमेरिका में लोगों की मौतें हो जाएंगे। उससे हमें सांस लेने में बहुत दिक्कत हो जाती है। अगर कोई शराबी या सिगरेट का शौकीन हो तो उनका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत कम होता है। अगर ऐसे लोगों को वायरस लग गया तो बचना बहुत मुश्किल है। अपने इम्यूनिटी सिस्टम को अगर बढ़ाना है तो मछली खाना आवश्यक है, माने फिश। फिश से अपना हार्ट का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और स्मूथली ब्लड खेलेगा। जो लोग हॉस्पिटल में जिंदगी और मौत के बीच लड़ रहे हैं उनका क्या हाल है, एक बार सोचिए। क्या आप भी चाहते हैं कि हॉस्पिटल में भर्ती हो? अगर नहीं चाहते तो कृपया करके अपने घर से ना निकले, क्योंकि फिलहाल हमारे देश में ये वायरस सिर्फ सेकेंड स्टेज पर है। अगर थर्ड स्टेज पर आ गया तो समझो, ना हॉस्पिटल बस होगा, ना इलाज करने के लिए डॉक्टर्स मिलेंगे। तब अपनी सरकार भी कुछ नहीं कर पाएगी और अपना हाथ उठा देगी, जैसे कि आज इटली का हाल हम देख रहे हैं। अमेरिका की लापरवाही की वजह से आज वहां के लोग मौत के घाट उतर रहे हैं। 40% लॉकडाउन से कुछ नहीं होगा, 100% लॉकडाउन ही एकमात्र ऑप्शन है। अमेरिका में कोरोना वायरस के पेशेंट्स तड़प तड़प के मर रहे हैं। अगर ऐसी हाल और लोगों को ना होना है तो जल्द ही इसके ऊपर सीरियस एक्शन लेना होगा अमेरिका को। तो दोस्तों, ये वीडियो कृपया करके अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिए और हमारे चैनल हेलो विकी को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो अगले वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक आप अपने घर से ना निकले, सुरक्षित रहिए, देश को बचाइए और दुनिया को बचाइए। टेक केयर। melosports.com। दोस्तों, जैसे हम जानते हैं कि ड्रीम 11, माई सर्किल 11, हाला प्ले जैसे बहुत सारे फैंटेसी गेम्स के वेबसाइट है, राइट। ऐसी वेबसाइट बनाने में कम से कम 3 से लेकर 4 लाख रुपए का तक का खर्चा होता है, लेकिन melosports.com ऐसी वेबसाइट सॉफ्टवेयर आपको सिर्फ $59 से प्रोवाइड करेगा, माने सिर्फ 4,500 रुपए में। इसको खरीद कर आप अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, जैसे कि ड्रीम 11।